मुझे अभी आज आई हूँ ना, आज कुछ मतलब घर का कुछ नहीं मतलब घर का कुछ काम लेके नहीं आई हूँ। आज एक रिक्वेस्ट वीडियो लेके आई हूँ आप लोग के लिए। एक रिक्वेस्ट किया था जो मुझे एक रिक्वेस्ट वीडियो करना है, तो मैं एक रिक्वेस्ट वीडियो लेके आई हूँ। तो वो रिक्वेस्ट वीडियो क्या है मैं आपको दिखाती हूँ। और मैं बंगाली हूँ, आप लोग को पता है मेरा हिंदी बहुत ख़राब है, बहुत मतलब जितना भी मतलब बोल लेती हूँ वो मेरा काम चल जाता है। मैं बम्बई में रहती हूँ फिर भी मुझे इतना हिंदी नहीं आता है, क्योंकि मेरा सब जो सहेली जो दोस्त लोग है सब बंगाली है। मैं इसके लिए उन लोग के साथ ही रहती हूँ, ज़्यादा मैं दूसरे के साथ इतना घुलती मिलती नहीं हूँ, इसके लिए हो सकते हैं। और क्या बोलूँ, हाँ वो वीडियो आप लोग को दिखाती हूँ, कैसे लगता है आप लोग प्लीज़ बताइए, कमेंट कीजिए प्लीज़। आगे कोई भी रिक्वेस्ट वीडियो होएगा तो मुझे प्लीज़ कमेंट करके बोलिए, मैं कोशिश ज़रूर करेगा जितना भी हो सकेगा। और वो गंदा होता है तो फिर भी आप लोग बोलिए, अच्छा होता है वो भी बोलिए। अच्छा लगे तो कमेंट कर दीजिए, और जो नया आया है मेरा चैनल पे वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आगे फिर ये देखो, मैं एक नैपकिन ली हूँ कॉटन का, और ये मैं नाक में डालूँगी। मुझे छींक आता है कि नहीं आता है पता नहीं, आप लोग देखो, देगा तो आएगा। क्या होता है, कितना देर रुक सकती हूँ वो भी दिखाऊंगी। देखिए मुझे तो मतलब क्या बोलूँ, थोड़ा भी धूल का भी कुछ आ जाता है ना, मुझे बहुत छींक आता है, बहुत। खाने का सब्जी जब भी मसाला मतलब एक काटती हूँ तभी मतलब बहुत छींक आता है मुझे, वही दिखाना है। आँख में पानी आ गया मेरा। नाक से ज़्यादा मुंह से आ रहा है। मेरे मुंह में पूरा पानी हो रहा है, आँख पूरा लाल हो रहा है। ओह, बाप रे बहुत टफ है। हाँ जो बैकग्राउंड आवाज़ हो रहा है ना, मेरा हस्बैंड कुछ काढ़ा बना रहा है, उसका ही आवाज़ आ रहा है। बहुत हो गया। अच्छा लगा तो प्लीज़ प्लीज़ कमेंट कर दीजिए, बुरा लगे फिर भी कर दीजिए लाइक। अच्छा लगा तो लाइक दीजिए प्लीज़, फिर हौसला बढ़ेगा हम लोग का, मेरा।